ये देखो बच्चों, ये है वनीला आइसक्रीम। इसे हिंदी में वनीला आइसक्रीम कहते हैं। ये मीठा स्वाद वाली वनीला आइसक्रीम है। ये है वेनिला आइसक्रीम। ये देखो बच्चों, ये है चॉकलेट आइसक्रीम। इसे हिंदी में चॉकलेट आइसक्रीम कहते हैं। ये चॉकलेट से भरी स्वादिष्ट आइसक्रीम है। ये है चॉकलेट आइसक्रीम। ये देखो बच्चों, ये है स्ट्रॉबेरी आइसक्रीम। इसे हिंदी में स्ट्रॉबेरी आइसक्रीम कहते हैं। ये फ्लेवर की प्यारी आइसक्रीम है। ये है स्ट्रॉबेरी आइसक्रीम। ये देखो बच्चों, ये है मैंगो आइसक्रीम। इसे हिंदी में मैंगो आइसक्रीम कहते हैं। ये आम के स्वाद वाली मजेदार आइसक्रीम है। ये है मैंगो आइसक्रीम। ये देखो बच्चों, ये है बटरस्कॉच आइसक्रीम। इसे हिंदी में बटरस्कॉच आइसक्रीम कहते हैं। ये मीठा बटरस्कॉच वनीला आइसक्रीम है। ये है बटरस्कॉच आइसक्रीम। ये देखो बच्चों, ये है पिस्ताचियो आइसक्रीम। इसे हिंदी में पिस्ता आइसक्रीम कहते हैं। ये पिस्ता के स्वाद वाली आइसक्रीम है। ये है पिस्ताचियो आइसक्रीम। ये देखो बच्चों, ये है केसर पिस्ता आइसक्रीम। इसे हिंदी में केसर पिस्ता आइसक्रीम कहते हैं। केसर और पिस्ता वाली खास आइसक्रीम है। ये है केसर पिस्ता आइसक्रीम। ये देखो बच्चों, ये है ब्लैक करंट आइसक्रीम। इसे हिंदी में ब्लैक करंट आइसक्रीम कहते हैं। ये ब्लैक करंट स्वाद की ठंडी आइसक्रीम है। ये है ब्लैक करंट आइसक्रीम। ये देखो बच्चों, ये है कॉफी आइसक्रीम। इसे हिंदी में कॉफी आइसक्रीम कहते हैं। ये कॉफी फ्लेवर वाली स्वादिष्ट आइसक्रीम है। ये है कॉफी आइसक्रीम। ये देखो बच्चों, ये है कोकोनट आइसक्रीम। इसे हिंदी में नारियल आइसक्रीम कहते हैं। नारियल के स्वाद वाली आइसक्रीम है। ये है कोकोनट आइसक्रीम। ये देखो बच्चों, ये है मिंट आइसक्रीम। इसे हिंदी में मिंट आइसक्रीम कहते हैं। ये ताजगी भरी मिंट आइसक्रीम है। ये है मिंट आइसक्रीम। ये देखो बच्चों, ये है ब्लूबेरी आइसक्रीम। इसे हिंदी में ब्लूबेरी आइसक्रीम कहते हैं। ये ब्लूबेरी स्वाद की रंगीन आइसक्रीम है। ये है ब्लूबेरी आइसक्रीम। ये देखो बच्चों, ये है रासभरी आइसक्रीम। इसे हिंदी में रासभरी आइसक्रीम कहते हैं। ये रासभरी फ्लेवर की मीठी आइसक्रीम है। ये है रास्पबेरी आइसक्रीम। ये देखो बच्चों, ये है कुल्फी आइसक्रीम। इसे हिंदी में कुल्फी आइसक्रीम कहते हैं। ये भारत की प्रसिद्ध कुल्फी आइसक्रीम है। ये है कुल्फी आइसक्रीम। ये देखो बच्चों, कुकीज एंड क्रीम आइसक्रीम। इसे हिंदी में कुकीज एंड क्रीम आइसक्रीम कहते हैं। कुकी और क्रीम वाली मजेदार आइसक्रीम है। कुकी एंड क्रीम आइसक्रीम। ये देखो बच्चों, ये है क्रेमल आइसक्रीम। इसे हिंदी में क्रेमल आइसक्रीम कहते हैं। ये क्रेमल स्वाद की मीठी आइसक्रीम है। ये है कैरामल आइसक्रीम। ये देखो बच्चों, ये है चोको चिप्स आइसक्रीम। इसे हिंदी में चोको चिप्स आइसक्रीम कहते हैं। ये चॉकलेट चिप्स वाली स्वादिष्ट आइसक्रीम है। ये है चोको चिप आइसक्रीम। ये देखो बच्चों, ये है बबल गम आइसक्रीम। इसे हिंदी में बबल गम आइसक्रीम कहते हैं। ये बबल गम फ्लेवर की मजेदार आइसक्रीम है। ये है बबल गम आइसक्रीम। ये देखो बच्चों, ये है ऑरेंज आइसक्रीम। इसे हिंदी में ऑरेंज आइसक्रीम कहते हैं। ये संतरे का स्वाद वाली ठंडी आइसक्रीम है। ये है ऑरेंज आइसक्रीम।
ये देखो बच्चों, ये है रेनबो आइसक्रीम। इसे हिंदी में रेनबो आइसक्रीम कहते हैं। ये इंद्रधनुष जैसा रंगीन वाला आइसक्रीम है।